नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का होममेड रेडीमीज में बहुत बहुत स्वागत है। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं घरेलू नुस्खा। दोस्तों आज का ठंडी का मौसम बढ़ते जा रहा है दोस्तों, ऐसे में लोगों को सर्दी जुकाम की बहुत ही ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, इसलिए हम आपके लिए घरेलू नुस्खा बताने वाले हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों हमें सर्दी जुकाम क्यों हो जाता है। जब हमारा शरीर मौसम के अनुसार एडजस्ट नहीं करता है तो मौसमी रोगों के शिकार हो जाते हैं। मौसम के बदलाव के दौरान व्यक्ति का शरीर वातावरण में हो रहे बदलाव को नहीं झेल पाता है और सर्द गर्म के असर से सर्दी जुकाम से ग्रसित हो जाता है। सर्दी की शुरुआत में नाक से होती है पर धीरे धीरे इसका असर पूरे शरीर पर होने लगता है। जुकाम की कोई चिकित्सा नहीं है, इतना स्वस्थ कम होने वाली बीमारियों से घरेलू चिकित्सा ज़्यादा उपयोगी होती है। इसलिए दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा हमें घरेलू उपयोग का सेवन करना चाहिए ताकि हम जल्द से जल्द ठीक हो जाए। इसलिए हम आपको जो है 5-6 घरेलू उपाय आपको बताने वाले हैं। तो चलिए हम आपको पहला घरेलू उपाय बताते हैं दोस्तों। यहाँ पर सबसे पहला घरेलू उपाय है दोस्तों, यहाँ पर जब किसी आपके गले में खराश हो और काफ़ी नाक सर्दियों से बंद हो जाए तो एक गिलास आपको गर्म पानी लेना है, चुटकी भर उसमें नमक डालना है और उसे फिर गरारे करना है आपको। ऐसा करने से आपका गला साफ़ होगा और वायरस को दोबारा आपके शरीर में प्रवेश करने से रोकता है। ये उपाय ज़रूर करें दोस्तों, आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। उपाय नंबर 2 की बात करते हैं। तो आपको हल्दी ले लेना है, उसके अंदर गर्म दूध करना है और हल्दी को मिक्स करके जो है अच्छे से उबाल लेना है। इससे जो आपके शरीर के अंदर जो कफ होता है काफ़ी वो जो है बाहर निकल जाएगा और इससे आपको बहुत ही जल्द राहत मिलेगी। ये उपाय ज़रूर आजमाएं दोस्तों, आपको बहुत ही बेनिफिट्स मिलेंगे। उपाय नंबर 3 की बात करते हैं दोस्तों। आपको जो है अदरक लेना है, तुलसी लेना है, पुदीना लेना है और काली मिर्च। दोस्तों काली मिर्च होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। इससे जो है हमें एक चाय की तरह हमें जो है इसे बना लेना है गर्म करके। तो उससे बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है जो तीसरा नंबर रेडमी है दोस्तों, ज़रूर करें, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। आप ज़रूर आजमाएं दोस्तों। तुलसी, पुदीना, अदरक, काली मिर्च का ज़रूर आप चाय बना करके एक काढ़ा जो है बनाए, ज़रूर देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। उपाय नंबर 4 की बात करते हैं दोस्तों। यदि नाक बंद है तो दोस्तों आपको दालचीनी लेना है, काली मिर्च लेना है, इलायची लेना है और जीरा को बराबर मात्रा में लेकर के एक सूती कपड़े में बांध लें और इन्हें बार बार सूंघें, जिससे आपको छींक आएगी और नाक भी खुल जाएगी दोस्तों। ये कारगर तरीका है दोस्तों, ये भी आप जो आजमाएं ज़रूर, आप करके ऐसा देखें। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, लोग जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें दोस्तों। इसलिए हम आपके दोस्तों इसी तरीके से रेडमीज लेके आते रहते हैं ताकि ये ज़बरदस्त दोस्तों इस चैनल मैंने बनाया है ताकि आप लोग के लिए हर एक घरेलू नुस्खा लेके आते रहूँ दोस्तों और आप लोग जल्द से जल्द ठीक होते रहे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही।